अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो जनाब। मैं आज आपके लिए बहुत ही प्यारा जनाब हारन लेके आया हूँ, जिसे हम अलार्म भी बोलते हैं और सायरन भी बोलते हैं। और इसकी बहुत प्यारी 3-4 आवाज़ें हैं जनाब। आप इसको चलाएंगे, मोटरसाइकिल पे लगाएंगे और मुनफरद आवाज़ आपको तरीकाकार बताते हैं लगाने का और इसके चलाने का। अगर आप इसको, जो आपका जेन्युइन हारन लगा होता है बाइक पे, अगर आप वो हारन ना उतारें और साथ ये भी लगा लें तो आवाज़ बहुत ही प्यारी हो जाएगी। आपको इसका रिव्यू करवाते हैं जनाब। सिर्फ इसकी 2 वायर होती है, एक मनफी होती है, एक मुस्बत होती है। ठीक है, आपको चलाकर दिखाते हैं और बहुत ही प्यारी इसकी आवाज़ है। बहुत शुक्रिया सर, अल्लाह हाफिज़।